ये स्टमक क्यों वहाँ से जाए? खींच के रखिए। स्टमक क्यों वहाँ से जाए? खाली याला पाय लावून ठेव. इसमें तो वो स्टमक के पीछे वाला ये रहा ना। पैर में रोल करके पैर में खींचिए. एक पैर में मैंने एक पैर में फिर दूसरे में ये करिए. जैसा कि इसको गले को खींचा है ना वैसे इसको खींचना. बस एक ही बार. बस लॉक करिए इसको. पूरा लॉक करो टाइट. हाँ अब खींचिए. ऊपर से सर सीधा खींचिए. ये स्ट्रेच कर लो थोड़ा. और हाँ खींचो. ये पूरा वहाँ से स्टमक के जो पीछे रेड